हेलो फ्रेंड, टेक्निकल सेवर में आपका स्वागत है। यह है ब्लूटूथ स्पीकर और इसमें एलईडी टॉर्च भी है और ये 4 वोल्ट का है दोस्तों। इसका एक प्रॉब्लम है, चार्जिंग सॉकेट ख़राब हुआ है और कई दिनों से ये पड़ा हुआ था। इसके हिसाब से, मेरे हिसाब से चार्जिंग को लगाए तो इसका चार्जिंग लाइट भी नहीं आता है। ये देखो, नहीं आता है। पहले इसका चार्जिंग लाइट बदल देंगे और अपन इसके नटा खुल चुके हैं। और ये देखो दोस्तों, इसके अंदर एक स्पीकर है और एक बैटरी भी है इसमें 4 वोल्ट की। और ये इसका एक किट है जो ब्लूटूथ स्पीकर चलाने को 20-25 PDA ऐसी का इसका बोर्ड है। पहले अपन ये सॉकेट, चार्जिंग सॉकेट बदल देंगे दोस्तों इसका, और आगे देखेंगे ये बैटरी सही है, चार्ज होती है कि नहीं। चलो पहले इसका चार्जिंग सॉकेट निकाल कर नया बिठा देंगे दोस्तों। तो इसका बैटरी में कई दिनों से पड़ने की वजह से इसके अंदर ना कुछ लाइट और हीट कुछ भी ये नहीं हो रही। देखो ना, लाइट चल रहा, लाइट का है, ये वॉल्यूम का है, आवाज़ का कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। यानी बैटरी भी पूरा डाउन हो गया होगा इसका दोस्तों। पहले इसका चार्जिंग जैक बदल लेंगे। इधर से इसका ये प्लस वाला है और इधर माइनस है। चलो दोस्तों, इसको निकाल कर नया बिठा दिए। चलो दोस्तों, इसके प्लस वाली सॉकेट निकाल के कर लिए। ऐसे 6 से 8 ये वाला इसको कट करके निकाल देंगे बाहर। चार्जिंग सॉकेट निकाल लिए दोस्तों को। दोस्तों ये उसका कट सॉकेट है, अंदर टूट चुका है। ये नया वाला है। तो दोस्तों ये सेट इसकी प्लस स्टेप बैठा देंगे इसको। दोस्तों इसको ग्लू गन से चिटकाना पड़ेगा, ढीला बैठ रहा है। कनेक्शन पूरा बराबर जोड़ दिया दोस्तों। इसको फेविक्विक डाल के चिपका लेंगे इसको, या तो ग्लू गन से। अभी इसके चार्ज लगा कर देखेंगे। देखो दोस्तों, कितना लाइट सब आ गया और ब्लूटूथ नहीं आ रहा है दोस्तों। Bluetooth mode. थोड़ा टाइम अपन इसको चार्ज को रखेंगे, देखेंगे जब तक मैं इसे सॉकेट को ग्लू गन से पैक कर लेता दोस्तों, चिपका लेता। 10-15 मिनट हो चुके चार्ज को लगाए थे। मुझे भरोसा नहीं कि बैटरी सही है। देखो, जब आप चार्ज लगाए तभी रह रहा है, मतलब कुछ जा रहा है। यानी इसका बैटरी भी खराब है दोस्तों। ये बैटरी निकाल कर देख लेंगे, क्योंकि कई दिनों से पड़ा था दोस्तों। देखो दोस्तों, ये इसकी बैटरी 4 वोल्ट का। दोस्तों अभी अपन बैटरी नहीं है अपने पास, तो अपनी 4 वोल्ट 1.5 एम्पायर में, 4 वोल्ट 1.5 एम्पायर में है दोस्तों। ये कम में दोस्तों, तो अपन इसको चेक करने के वास्ते चेक कर लेंगे दोस्तों।
4 वोल्ट खींचे, ये आ गया इसका माइनस, वो आ गया प्लस। दोस्तों ये बैकअप ज़्यादा नहीं देंगे, बस इतना है बस। ये देखो चालू तो इस पर भी है, चालू तो इस पर भी है। Bluetooth mode। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। बैटरी जब इस पर मंगाएंगे अपनी 1.5 एम्पेयर में 4 वोल्टेज में, तो तब अभी चार्ज भी होगा दोस्तों। ये